आज मेरे पास एचपी का 1606 प्रिंटर आता है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था और पेपर भी नहीं खींच रहा था। तो मुझे पता चल गया था कि गियर में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं फटाक से इसका साइड के पैनल्स को खोलना शुरू कर देता हूँ। प्रिंटर के साइड पैनल खोलने के बाद 4 स्क्रू खोल देता हूँ ताकि पूरा का पूरा गियर बॉक्स बाहर आ सके। और दोस्तों खोलते ही मुझे इसका प्रॉब्लम मिल गया था। इसके अंदर मेन गियर जो बहुत दिक्कत कर रहा था, तो मैं इसको फटाक से झाड़ फूँक करके न्यू गियर इसके अंदर डाल देता हूँ। न्यू गियर डालने के बाद देखिए दोस्तों पूरा का सारे के सारे गियर को जमा देते हैं और पुराने वाले गियर को हम बाहर डाल देते हैं। उसके बाद इसके पैनल को हम वापस पैक करते हैं। तो ऑन करने के बाद देखिए दोस्तों इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। उसके बाद मैं इसका पिकअप रोलर निकाल के एक बार इसको बहुत अच्छे से वॉश कर देता हूँ, क्योंकि ये पेपर अंदर प्रॉपर खींच नहीं रहता। तो वॉश करने के बाद मैंने अंदर लगा दिया है और मैंने कंप्यूटर से एक बार प्रिंट दे के इसको चेक करते हैं। तो मैंने प्रिंट दे दिया है दोस्तों, ये देखिए इसकी प्रिंट भी आ चुकी है और प्रिंट क्वालिटी में भी कोई तकलीफ़ नहीं है, एकदम अच्छे से चल रहा है। तो इंजीनियर भी आ जाते हैं जो कस्टमर को डिलीवरी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों ये प्रिंटर पूरा पैक हो गया है और ये कस्टमर को हम डिलीवर कर देते हैं।